धारणी ते भोकरबर्डी हा मार्ग राज्य महामार्ग घोषित करा ही प्रमुख मागणी करीत सोमवारी शेकडो मेळघाटवासी यांनी दिया फाटावर जन आंदोलन पुकारले या आंदोलनात सर्वपक्षीय जनतेने सहभाग घेतला धारणी शहरात सोमवारी पहाटे पासून दिया फाट्यावर जन आंदोलन पुकारले धारणी ते भोकरबर्डी अमरावती मार्ग हा महामार्ग घोषित करण्यात यावा प्रमुख मागणी करीत पहाटे पाच वाजतापासून शेकडो नागरिक दिया फाट्यावर जमा झाले जहाँ धारणीवासी मिलगाट वासियों ने रखे है इसका तो मैं स्वागत करता हूँ और इस रास्ते से सभी को तकलीफ़ होती है ये रास्ता छोटा होने के वजह से आने जाने में भी तकलीफ़ होती है सबसे ज़्यादा अहम तो ये है कि फॉरेस्ट पड़ता है फॉरेस्ट में आना इसका निरंकन करना चाहिए और रास्ता जल्द से जल्द सुधरना चाहिए मैं यही विनती करता हूँ शासन से जय हिंद आज ये जो चक्का जाम का आंदोलन रखा गया हुआ है महामार्ग संघर्ष समिति और सभी मेड़घाट वासी और सभी सर्वपक्षीय लोगों के तरफ से इसका उद्देश्य ये है कि आज ये जो छोटा रास्ता है इससे कई दुर्घटनाएं हो रही है जिसमें कई तो लोगों की मृत्यु हो रही है तो सिर्फ ये तो सिर्फ एक छोटा सा चीज दिख रहा है आज आप देखते हैं कि इस रोड में अपने मेणघाट में कोई आरोग्य सुविधा नहीं है कोई मैटरनल चाइल्ड यूनिट नहीं है कोई कार्डियक कार्डियोन यूनिट नहीं है कोई पॉइजनिंग सेंटर नहीं है काफी ऐसे मरीज जो क्रिटिकल केयर कंडीशन में रहते हैं यहाँ से उनको डेढ़ किलोमीटर अमरावती भेजा जाता है लेकिन खराब रास्ते होने से छोटे रास्ते होने से कई बार मरीज वहाँ तक पहुँचा नहीं जाता है और रास्ते में ही उनकी मृत्यु हो जाती है इसी वजह से हम सबकी मांग है की कि ये जो राज्य मार्ग है इसको किसी भी प्रकार से महामार्ग में कन्वर्ट किया जाए आयोजित जन आंदोलन ही पक्षा ध्वज न वापरता सर्व जनते एक मता सहभाग घ तेवीस सप्टेंबरला जो अपघात झाला या अपघातामध्ये पाच नागरिकांचा यामध्ये जीव गेला याला सर्वस्वी जबाबदार पी डब्ल्यू विभाग व वन विभाग आहे या दोन्ही विभागाच्या हुकुमशाहीच्या विरोधात आज आम्ही इथे सर्वपक्षीय व मेलगाट संघर्ष समितीच्या वतीने या ठिकाणी चक्काजाम आंदोलन केले आहे दिया फाट्यावर अनेक तास रस्ता रोको आंदोलन करण्यात आले हमारे ये जो मेलघाट में जो पाच लोग ये मारे गए सीमाटो के पास में ये रस्ते के कारण ऐसा हुआ तो बस आगे से ऐसा हमारे साथ ना हो या शेवटी हमारा को ये रास्ता अच्छा हो रहा बस रास्ता रोको आंदोलन हे सकाळी 5 वाजेपासून तर 12 वाजेपर्यंत करण्यात आले आजचा हा जो आपला आंदोलन आहे हा कोणत्या पक्षाचं आंदोलन नसून तर सर्वपक्षीय सामान्य जनतेचं आंदोलन आहे जे दिनांक सव्वीस तारखेला जो सेमाडो येथे चावला बसचा जो अपघात झाला होता त्या अपघातीचं प्रमुख कारण म्हणजे छोटे छोटे आणि जुने पूल मेळघाटामध्ये कामांना पर्याप्त निधी उपलब्ध झाल्यानंतर सुद्धा फॉरेस्ट विभागाद्वारे वेळेवर परवानगी न दिल्यामुळे आज सुद्धा मेळघाटाच्या रस्त्यांचे आणि पुलाचे काम अपूर्ण आहेत आणि याच अपूर्ण कामांमुळे अनेक लोकांना त्यांचे जाण गमवावं लागत आहे आज जवळपास दीडशे पेक्षा अधिक लोकांचे मृत्यू या बस दुर्घटना आणि इतर दुर्घटनेमुळे या रस्त्याच्या कारणामुळे झालेल्या आहे या आज आंदोलनच्या आमची एक मात्र विनंती आहे की फॉरेस्ट टाइगर विभाग विभागी गंभीर जे को ही रस्ते एनओसी पेंडिंग है ते सर्वजे सर्व एनओसी लवकर दिल पे देश में मेलघाट के तरफ किसी का भी ध्यान नहीं है आज परसापुर से धारणी रोड परतवाड़ा से बकरबल्ली रोड ये दोनों भी रोड टाइगर प्रोजेक्ट और फॉरेस्ट के वजह से पूरे पुलिया का काम रुका हुआ है पूरा रस्तों का रुंदीकरण का काम रुका हुआ है पूरे रस्तों में भेगा पड़ा हुआ है और ऐसे परिस्थिति में पूरे मेल के लोग आवागमन करते हैं और आज जो सेमाडो में चावला बस पुलिया के नीचे गिरने से जो आज चार लोगों की मृत्यु हुई है यह मृत्यु एक निंदनीय है इसलिए आज सर्वपक्षीय लोगों ने एक निर्णय लिया है कि आज पूरे धारणी चिकलदरा के जितने भी जनता है इस आंदोलन में आकर भाग लेने वाले हैं। आज हमारे मेलघाट में 24 गांव में लाइन नहीं है आज 40 गांव में रोड नहीं है तुम्हारा खोकमार हो गया क्या एक सबसे बड़ा निर्णय लिया है और ये निर्णय जब तक मेलघाट वासियों के हित में नहीं होगा तब हे आंदोलन जारीग एक आठवड्यापूर्वी धारणी तालुक्यात सीमाडोह दरीत खासगी बस कोसळून पाच प्रवाशांचा मृत्यू झाला होता त्या घटनेचा सुद्धा आयोजित आंदोलनात उल्लेख करण्यात आलाय